ये देखिए दोस्तों, कितने सारे मेरे पास व्हीकल हैं। ये क्या है? ये तो ट्रैक्टर है, प्यारा सा। ये देखते हैं, ये तो ट्रेन है। वाह, कितना प्यारा है, नाइस। ये ये भी कार है। वाह, ये तो बोलेरो है ये। इसे देखते हैं। ये तो डंपर है। इसमें हम लोग क्या रखेंगे, सोचते हैं अभी। ये देखो कितना प्यारा है ये, बहुत प्यारा है। चलो चलो फिर ढूंढते हैं क्या मिलेगा हम लोगों को। अरे ये तो अच्छी वाली बाइक है, कितना प्यारा कलर है इसका, नाइस। फिर ढूंढते हैं, कुछ तो मिलेगा, ज़रूर मिलेगा। ये देखो कितना अच्छा है ये। वाह, ऐसे चलो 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 चलो, बम बम। ये देखो, ये बदलू है, इसका खिलौना कितना प्यारा है। बहुत अच्छा खिलौना रखा है ये तो, बहुत प्यारा है, बहुत प्यारा है। चलो हम लोग इस जेसीबी से उठाएंगे इसको। इसको इधर करेंगे हम लोग। चलो उठाते हैं। इसमें क्या रखा जाएगा? इसमें ये रखा जाएगा। इसको रख के देखो, अभी सारे ऐसे ही हैं टॉयज। चलो जेसीबी को यहाँ रखें, हम लोग डंपर लाएं, इससे हम लोग रखेंगे इसमें। चलो इस डंपर को हम लोग रखते हैं यहाँ पे। ये चलो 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 चलो, पीछे आओ पीछे आओ पीछे आओ पीछे आओ, यहाँ पे। चलो इसको गिरा देते हैं, फिर लाते हैं एक प्यारा सा। चलो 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 चलो, इसको हम लोग इधर हटा देते हैं। देखो वो भी जा, कहाँ गया ये? चलो चुप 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 चुप, ट्रेन चली। ट्रेन आजा, सारी गाड़ियाँ गिराओ। ओ नाइस।